रहमतुल्लाह। ये हमारे पास आया था S20, ये वाइट कलर में था। तो ये लेडीज कस्टमर थी तो उन्होंने अभी पिंक करवाया। उन्होंने बोला हमें मुझे पिंक कलर चाहिए, तो ये हमने पिंक कर दिया है। अगर आपने भी इसी किस्म का कोई बैक कवर लगवाना है, बैटरी लगवानी है, पैनल लगवाना है, तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारी शॉप अमर टावर सदर कराची के अंदर है। शॉप नंबर LF10 है। व्हाट्सअप नंबर 0349186396। पूरे पाकिस्तान में डिलीवरी मौजूद है। अगर आप किसी किस्म का मसला पूछना चाहते हैं, कोई पार्ट नहीं मिल रहा, तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।